हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं लकी, आप देख रहे हैं लकी के ट्रिक्स। और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कैसे व्हाट्सएप ट्रिक के बारे में, या फिर ऐसे आप इस ट्रिक को आप फेसबुक या फिर मैसेंजर पे ही यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं ये ट्रिक क्या है। दोस्तों मैंने एक एप्लीकेशन डाउनलोड किया है M3 ट्रांसलेटर। इसे मैं भी बताऊँगा कैसे, पहले मैं इसका यूज़ बताता हूँ। दोस्तों पहले अगर हम यहाँ पर कुछ टाइप करते हैं, जैसे कि ओके दोस्तों, तो हम यहाँ पे टाइप करते हैं लकी के ट्रिक्स। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे इसका एक दूसरा ही फॉर्म यहाँ पे अवेलेबल हो गया है, जो कि है कोड लैंग्वेज। या दोस्तों इसे आप शेयर भी कर सकते हैं और क्लिपबोर्ड में कॉपी भी कर सकते हैं। जिस तरह से अगर मैं इसे अपने व्हाट्सएप पर किसी को सेंड करता हूँ, ओके दोस्तों, तो अगर मैं इसे सेंड करता हूँ अपने किसी फ्रेंड को इस तरह से, तो दोस्तों ऐसे ही आपको ये सेंड करने के लिए, और फिर आपको इसे रीड करने के लिए फिर से आपको M3 ट्रांसलेटर की ही ज़रूरत पड़ेगी। जैसे कि अगर मैं इसे ओपन करूं, एडवर्टाइजमेंट आ जाते हैं, ओके, एंड देन मैं इसे एनालाइज मोड पे ऑन कर दूं और फिर मैं यहाँ पे कोड लिखूं। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे जैसे जैसे मैं लिख रहा हूँ वैसे वैसे यहाँ पे आपको वर्ड्स अवेलेबल होते जा रहे हैं। दोस्तों ये था इस एप्लीकेशन का यूज़, जिससे आप कोड लैंग्वेज में बात कर सकते हैं अपने फ्रेंड से, यानी सीक्रेटली, जिसे आप और किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहते। ओके दोस्तों, तो मैं आपको बताता हूँ कि इसे डाउनलोड कैसे करते हैं। आपको पहले अपना प्ले स्टोर ओपन करना है और वहाँ पे सर्च करना है M3 ट्रांसलेटर। दोस्तों मोर्स कोड, यही इस कोड का नाम मोर्स कोड है दोस्तों। जैसा कि आप देख सकते हैं ये एप्लीकेशन आ गया है। दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया ट्रिक है, जो कि जब ये फ़ोन्स नहीं थे तब ये ट्रिक यूज़ की जाती थी सीक्रेटली बात करने के लिए। दोस्तों आप इसे यहाँ से इंस्टॉल कर लीजिएगा और फिर आपकी ये बहुत काम आएगी। फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो एंड होप यू लाइक द वीडियो।